डॉक्टर क्षितिज गर्ग आज आपको इस वीडियो के जरिए कोरोना वायरस से बचने और कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए एक और तरीका बताऊंगा। इस तरीके को हम कहते हैं कफ और स्नीजिंग एटिकेट, यानी खांसते वक्त और छींकते वक्त आपको किन बातों का ध्यान रखना है उसके बारे में कुछ जानकारी। अगर इस दृश्य को आप ध्यान से देखेंगे तो आप देख पाएंगे कि खांसी या छींक से कीटाणु दो तरीके से फैल सकता है। यदि ड्रॉपलेट यानी थूक या सलाइवा का कण बड़ा है तो लगभग 1 मीटर तक संक्रमण फैल सकता है, और अगर कण छोटा है जिसे हम ड्रॉपलेट न्यूक्लियाई कहते हैं तो वह हवा से भी फैल सकता है और ज़्यादा दूर तक फैलेगा। अभी तक जो प्रमाण मिले हैं उसमें कोरोना वायरस केवल ड्रॉपलेट यानी कि बड़े अंग से फैलता है। अपने बचाव के लिए दूसरों से कम 1 मीटर की दूरी बनाए रखें। अब देखते हैं, यदि आपको या आपके आसपास किसी को खांसी या छींक आती है तो उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए। पहले तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि क्या ना करें या क्या करने से बचें। तो पहले तो मुंह और नाक ढके बिना खांसे या छींके नहीं, और जहाँ तक हो सके अपनी हथेली को मुंह ढकने के लिए इस्तेमाल ना करें, क्योंकि हमारे हाथ कई जगह छूते हैं और यदि हमें संक्रमण हुआ तो वह इधर उधर भी फैल सकता है। तो फिर इसका क्या उपाय करा जाए। खांसी या छींक आने के समय रुमाल या टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें। यदि इतना समय ना हो कि आप रुमाल या टिश्यू पेपर निकाल पाएँ तो अपनी कोहनी या बाजू से मुंह ढकें। तो कोशिश यही करें कि रुमाल की बजाय टिश्यू पेपर या वन टाइम यूज़ टॉवल का इस्तेमाल करें, क्योंकि रुमाल हम अलग अलग जगह काम में लेते हैं, जैसे पसीना या हाथ पोंछना, तो रुमाल इन्फेक्शन का सोर्स बन सकता है। फिर भी अगर रुमाल ही इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे केवल खांसी या छींक ढकने के लिए इस्तेमाल करें और दूसरे कामों में नहीं ना यूज़ करें, और रुमाल को रोज़ धो लें और चेंज कर लें। वहीं टिश्यू पेपर को एक बार इस्तेमाल करने के बाद सही जगह यानी कूड़ेदान में ही डालें, नहीं तो वह गंदगी और बीमारी दोनों फैलाएगा। खांसी या छींक ढकने के लिए अगर हाथ का इस्तेमाल करना भी पड़े तो तुरंत सही तरीके से उन्हें धो लें। हाथ धोने के सही तरीके का वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो यह अपनी जिम्मेदारी समझें और सतर्क रहें, घर में रहें और अपने आप को और अपने आसपास वालों को कोरोना वायरस के संक्रमण से सुरक्षित रखें। धन्यवाद।